अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको बेशुमार खुशियाँ अता फरमाए। ये टोयोटा करोला अल्टिस गाड़ी है, ग्रैंडी 2018 मॉडल। इसमें एरर ये आ रहा है कि जब हम इसका इग्निशन ऑन करते हैं ना इसकी मीटर में लाइट्स आ रही हैं। ये भी मैंने इग्निशन ऑन किया है इसका, ये ऑफ़ है, ये ऑन है। मीटर में कोई लाइट्स नहीं है इसकी, और जो सिक्योरिटी की लाइट है ना वो भी अभी ऑफ़ ही है। तो जो इसकी बैटरी है, पहले इसकी हम बैटरी के जो वोल्टेज हैं वो चेक करेंगे। बाज़ दफ़ा अगर बैटरी डेड हो जाए ना फिर भी इस तरह इशू करती है। बाज़ दफ़ा जो बाहर वाला BCM है ना उसमें जो ग्लास फ्यूज़ हैं वो उड़ जाएँ तो फिर भी इस तरह करती है। जो भी इस गाड़ी का फॉल्ट निकलता है ना आपके साथ शेयर करते हैं। हमने इसको स्कैनर लगाया है, ये देख रहे हैं। ये इंजन को हमने डायग्नोस किया है, ये अभी इंजन डायग्नोस हो रहा है। ये देख रहे हैं जी स्कैन के नॉट रिसीव पावर सप्लाई। जो DLC कनेक्टर में, ये DLC कनेक्टर का इसका कनेक्टर है DLC। इसमें 16 नंबर पिन पे आता है प्लस 12 वोल्ट का करंट, वो नहीं आ रहा। अभी वो भी आपको चेक करवाते हैं। यहाँ पर जो है ना DLC कनेक्टर की लोकेशन है, इसके इस साइड से लॉक होते हैं, वो दोनों प्रेस करके ना आप इसको पिछली साइड से निकाल सकते हैं। तो अभी जो है ना हम इसमें करंट चेक कर रहे हैं, इसकी 16 नंबर पिन में करंट भी आ रहा है कि नहीं। ये जो इसके है ना 16 नंबर पिन है, और वायर का जो कलर है ना वो ग्रीन है, ये वाली वायर है। इस वायर में अभी प्लस 12 वोल्ट चेक करते हैं कि आ रहा है कि नहीं। और जो 4 नंबर और 5 नंबर है ना, ये 1 नंबर है, ये 4 नंबर और ये 5 नंबर, इसमें ग्राउंड होता है। टेस्ट लाइट के एक प्रोब को हमने ग्राउंड किया ऊपर, और अभी आप बल्ब देख सकते हैं ये बिल्कुल डिम जल रहा है। जो इसकी बैटरी है ना उसके जो वोल्टेज हैं वो वीक हैं। पहले इसकी बैटरी टो करते हैं और बैटरी लगा कर ना फिर चेक करते हैं गाड़ी स्टार्ट होती है कि नहीं। बैटरी हमने एक और टो कर दी है। इसकी जो सिक्योरिटी की लाइट है वो भी ब्लिंक करना शुरू हो गई है, और अभी मीटर में जो गेट की लाइट है ना वो भी ऑन हो गई। अभी इग्निशन ऑन करते हैं और चेक करते हैं। इग्निशन ऑन कर दी है। चेक इंजन लाइट जो है ना कंप्यूटर की वो नहीं ऑन हो रही, और उसकी लोकेशन है ना यहाँ पर है। चेक इंजन लाइट की लोकेशन है यहाँ पर, वो नहीं ऑन हो रही। और जैसे हमने इग्निशन ऑन किया, इसका जो बाहर वाला फ़ैन है ना वो भी ऑन हो गया है। रेडिएटर जो फ़ैन है ना वो ऑन हो गया है। अभी ना इसको स्कैनर लगा कर डायग्नोस करते हैं। डायग्नोस हम कर रहे हैं, लेकिन कई 2 से 3 मिनट हो गए हैं, और जो है ना जी स्कैन जो है वो कनेक्ट नहीं हो रहा। कनेक्शन विद सिलेक्टेड सिस्टम कैन नॉट बी एस्टैब्लिश्ड, लॉस्ट कम्युनिकेशन आ रहा है। जब तक हमारी चेक इंजन लाइट नहीं आएगी कंप्यूटर की, तो हमारे जो स्कैनर है ना वो गाड़ी के साथ कनेक्ट नहीं होगा। अब जो इसकी चेक इंजन लाइट नहीं आ रही ना, इसके 2 से 3 इशू हो सकते हैं। या तो जो इसकी चेक इंजन लाइट का फ्यूज़ है वो उड़ गया है, या तो जो इसकी रिले है वो काम करना छोड़ गई, या गाड़ी में बाज़ दफ़ा ट्रैकर लगाते हैं, ट्रैकर की जो रिले है ना वो भी उड़ जाती है, ख़राब हो जाती है, उसमें कुरैयन डस्ट वगैरह आ जाता है तो वो करंट आउट नहीं निकालती। तो अभी इसको चेक करते हैं, पहले इसके फ्यूज़ भी चेक कर लेते हैं कि क्या इशू है। टेस्ट लाइट की एक प्रो को हमने ग्राउंड किया हुआ है, और दूसरी से ना हम इसके फ्यूज़ चेक कर रहे हैं। हमारी टेस्ट लाइट ऑन है। ये भी फ्यूज़ ठीक है, ये भी ठीक है, ये भी ठीक है, ये भी ठीक है। ये जो हमारा फ्यूज़ है ना ये नहीं ऑन हो रहा। ये हमारा फ्यूज़ है थ्रॉटल रिले में जो पल्स जाता है ना, ETCS इलेक्ट्रॉनिक थ्रॉटल कंट्रोल सिस्टम, ये नहीं हो रहा। इसको अभी चेंज करते हैं फिर देखते हैं। बाकी जो हमारे फ्यूज़ है ना वो सही है। ये फ्यूज़ लगाते हैं, चेक करते हैं, ठीक है। और जो ग्लास फ्यूज़ है ना वो भी ठीक है। ये जो ग्लास फ्यूज़ लगे हुए ये भी ठीक है, ये भी ठीक है, और ये भी ठीक है। अगर ये ख़राब होते ना, यहाँ पर जो हमारी टेस्ट लाइट है ना वो ऑन नहीं होती। ये टेस्ट लाइट ऑन हो रही है इधर, और इधर भी टेस्ट लाइट जो है ना वो ऑन हो रही है। ये वाला फ्यूज़ रिप्लेस करते हैं। ये 8 नंबर का फ्यूज़ है ना, 1 2 3 4 5 6 7 और 8 ETCS। ये फ्यूज़ है ETCS 10 एम्पेयर का, इधर लगा हुआ है 25 एम्पेयर का। रिप्लेस करते हैं फिर चेक करते हैं। फ्यूज़ अभी हम रिमूव कर रहे हैं इसका। ये जो फ्यूज़ है ना ये जल गया है। कैमरे की जो रेजोल्यूशन है ना वो सही नहीं है। अभी फ्यूज़ और लगा करना चेक करते हैं। कम एम्पेयर का हमने इसीलिए फ्यूज़ लगाया 10 एम्पेयर का। अगर कोई मसला होगा ना तो हमारे जो फ्यूज़ है ना वो उड़ जाएगा, कहीं पे शॉर्टिंग होगी फ्यूज़ उड़ जाएगा। अगर हम 30 एम्पेयर का लगाते तो पहले वायरिंग सड़ती इसकी जलती, फिर जो है ना बाद में फ्यूज़ जलता। हमने लगा दिया ETCS वाला, लेकिन जो चेक इंजन लाइट है ना वो फिर भी ऑन नहीं हो रही।
और जो बाहर वाला रेडिएटर फ़ैन है ना वो भी वर्क कर रहा है, ऑन ही है वो। ये वाला जो इसका फ्यूज़ है ना 1 2 3 4 5 6, 5 नंबर हारन का है और जो 6 नंबर है ना वो EFI मेन का है। ये फ्यूज़ हम अभी चेक कर रहे हैं, ये वाला फ्यूज़ है। टेस्ट लाइट ऑन हो रही है, इधर भी ऑन हो रही है। और ये जो है ना EFI मेन की रिले है, ये रिले हमने अभी रिमूव की है। तो इग्निशन ऑन है, चेक करें, स्विच ऑफ करें। स्विच ऑफ किया तो जो हमारी टेस्ट लाइट है ना वो ऑफ हो गई। ऑन करें, ठीक है, ऑन हो गया। इसमें इग्निशन करंट भी आ रहा है और जो प्लस 12 वोल्ट है वो भी आ रहा है। और ये जो इसकी वायर है ना ये आउटपुट की है, ये वाली इसकी आउटपुट की वायर है और ये वाली जो इसकी है मेन है। और ये जो है इसमें इग्निशन करंट है और ये वाली जो है ना ये इसकी पल्स वाली वायर है। इसी में ना ट्रैकर लगा होता है, इसी वायर में ट्रैकर लगा होता है। बाज़ दफ़ा जो ट्रैकर है ना वो पिछली सीट जो होती है ना उसके लेफ़्ट साइड के पिलर में लगा होता है फ्यूल पंप के साथ। ना ही जैसे आप इग्निशन ऑन करेंगे ना ही फ्यूल पंप ऑन होगा, ना ही आपकी गाड़ी स्टार्ट होगी। बाज़ दफ़ा वो है ना चेक इंजन लाइट के साथ लगा देते हैं। आप इग्निशन ऑन करेंगे ना ही चेक इंजन लाइट आएगी और ना ही आपकी गाड़ी स्टार्ट होगी। तो जो इसका अभी फ्यूज़ बक्सा है ना लग तो ऐसे ही रहा है क्योंकि इसकी जो वायरें हैं ना इसके नीचे ही लग रहा है कि जो इसका ट्रैकर है ना वो लगा हुआ है। तो अभी इसको चेक करते हैं। अभी गाड़ी को अगर हम जंपर वायर से इसको बाईपास करते हैं ना जो हमारी गाड़ी है वो स्टार्ट हो जाएगी। ये अभी मैं इसको डायरेक्ट कर रहा हूँ, लगाएं सर्फ लगाएं गाड़ी को, तो जो गाड़ी है ना अभी स्टार्ट होगी इंशाल्लाह। ये देख रहे हैं गाड़ी स्टार्ट होगी और जो इसका फ़ैन है ना वो भी ऑफ ही है। ये मैं फ़ैन वाली रिले लगा रहा हूँ, ठीक है, इसका फ़ैन ऑफ ही है। बस बंद कर, ठीक रेस में को लग ऐसे ही खड़ी है। ये जो इसकी है ना ट्रैकर वाली रिले ये लगी हुई है और ऑनर बता रहे थे कि जब उन्होंने बैटरी टो की है ना तो फ्यूज़ बॉक्स में से ना धुआं वगैरह भी निकला है। और ये इसकी जो है ना ट्रैकर की डिवाइस लगी हुई है जैसे कि मैंने आपको वैगनार में दिखाई थी। तो ये जो ट्रैकर वाली रिले है ना, ट्रैकर वाली रिले में एक इग्निशन का करंट आएगा, एक इसमें ग्राउंड आएगा, एक प्लस 12 वोल्ट का करंट आएगा और आउट इसका जो है ना वो निकलेगा। लेकिन उन्होंने ना पल्स वाली वायर में लगाया हुआ है। अब कंप्यूटर में प्लस 12 वोल्ट का करंट नहीं जा रहा था तो वो आउट नहीं निकाल रहा था, जो ट्रैकर वाली रिले है ना उसको ऑन नहीं कर रहा था। ये जो इसकी वायर है ना ये ट्रैकर की वायर हैं दोनों। एक इग्निशन का जो करंट है वो इन हो रहा है और दूसरा जो है ना वो आउट हो रहा है। ये वाली जो इसकी वायर है ना ये ECM से आ रही है। जो EFI इग्निशन वाली रिले है ना EFI रिले, उसमें जो पल्स वाली वायर है ना ये वाली आ रही है और यहाँ से ना ये वायर कट ऑफ है। ये देख रहे हैं यहाँ से कट ऑफ है और ये वाली जो वायर है ना ये रिले में जा रही है। वो देख सकते हैं सामने ना वो रिले में जा रही है। इसी वायर को जैसे हम आपस में कनेक्ट करेंगे गाड़ी स्टार्ट हो जाएगी और जो इसका अल्टरनेटर का फ्यूज़ जला हुआ है उसे भी रिपेयर करेंगे। ये जो इसकी वायर है ना और ये जो ट्रैकर में ग्राउंड जा रहा है ना ये वाली वायर यहाँ पे कनेक्ट थी, ये देख सकते हैं आप। और ये जो वायर है ना ये अभी भी प्लस वाली वायर के साथ ना कनेक्ट थी, ये आप देख सकते हैं यहाँ पर ना। और इसका कनेक्टर रिमूव करते हैं, ये कनेक्टर इसका रिमूव हो गया है। तो किसी मतलब कि पल्स वाली वायर के साथ ये वायर कनेक्ट नहीं हुई, नहीं तो कंप्यूटर जो है ना वो जल जाता। अगर ये वाली वायर पल्स वाली वायर के साथ कनेक्ट होती तो कंप्यूटर जल जाता। जो इसका ट्रैकर है ना उसने इसी वजह से काम छोड़ा है। इसकी ये जो नेगेटिव वाली वायर है ना ग्राउंड वाली, इसको जैसे ही करंट मिला है जो ट्रैकर है ना वो काम करना छोड़ गया और उस जो वायर में है ना इसने जो रिले है ट्रैकर वाली उसने आउट नहीं निकाला। ये वाली जो वायर है ना हमने ये कनेक्ट कर दी है, ठीक है, ये वाली जो वायर है कनेक्ट कर दी है हमने। और जो ये वाली वायर जली हुई थी ये भी हमने रिप्लेस कर दी है। ये वाली वायर जो है ना रिप्लेस कर दी है। तो इंशाल्लाह जैसे ही गाड़ी को सेल्फ लगाएंगे तो हादसा भी स्टार्ट होगी। गाड़ी में जो एरर था वो अल्हम्दुलिल्लाह हमने क्लियर कर दी है। और मैं आपको BCM के लॉक दिखाता हूँ। ये जो लॉक्स वगैरह है ना बिल्कुल एग्जैक्ट अपनी लोकेशन पर लग गए हैं, कुछ भी 19-20 नहीं है। जैसे जेन्युइन गाड़ी थी वैसे ही है। अभी इग्निशन स्विच ऑन करके चेक लाइट ऑन करते हैं, उसके बाद गाड़ी को ना सेल्फ लगाते हैं। चाबी दिखाओ यार।
ये अभी इग्निशन ऑन कर रहे हैं। चेकिंग लाइट भी आ गई अल्हम्दुलिल्लाह। अभी जो बैटरी की वोल्टेज है वो ज़रा कम ना हो, नहीं तो हमारी गाड़ी जो है ना वो स्टार्ट हो जाएगी। ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह, हमारी जो गाड़ी है ना वो स्टार्ट है। जो सिक्योरिटी की लाइट है वो भी ऑफ है, अभी सिक्योरिटी लाइट ऑफ है और गाड़ी भी हमारी ओके है। अगर हमारी वीडियो अच्छी लगे वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। और जो लड़के इस फील्ड में नए हैं ना, उनको नहीं पता कि ये काम किस तरीके से होता है, तो ये वीडियो उनके साथ भी शेयर करें। आप हमारे चैनल का भी, यूट्यूब चैनल का भी विज़िट करें। हमारे चैनल में आपको होंडा सिविक, होंडा विज़ल और निसान, हर किस्म की, हर कंपनी की गाड़ी की ना वीडियो मिलेंगी। और हम जो भी काम करते हैं ना वो स्टेप बाय स्टेप आपके साथ शेयर करते हैं, और कुछ भी काम में 19-20 नहीं करते। लगाओ सेल्फ, लगाओ गाड़ी को, एक्सेलरेट करो।